ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन। क्वेश्चन, कौन सा बीमारी में प्रयोग किया जाता है? आंसर है जैसे बुखार, खांसी, सर्दी, कटे, जले, घाव और दस्त, सूल तथा चेचक में प्रयोग कर सकते हैं। ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन कैप्सूल और भाइल आता है। यह दवाई वायरस और बैक्टीरिया दोनों को मारता है। ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन इंजेक्शन IP 30 ml। इसका भी MRP RS है 30 रुपया, ओनली 30 रुपीज़। भारत के सभी मेडिकल स्टोरों में यह उपलब्ध है। लेबोरेट कंपनी का आता है और एवॉर्ट कंपनी का और ऑकहार्ट का भी आता है। यह एक पुराना अच्छा एंटीबायोटिक दवा है। यह इंजेक्शन 20 ml का भी आता है। इसका प्रयोग IM यूज किया जाता है, खास करके मांस में किया जाता है, नस में नहीं। ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन का कैप्सूल भी आता है 500 mg का, जो रेस्टैक्लिन नाम से मिलता है और होस्टासाइक्लिन नाम से मिलता है बाजार में। एक बात याद रखें, ओनली ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन देने से बुखार नहीं भागेगा, साथ में पैरासीटामोल देना जरूरी है। 1990 से पहले इस दवाई का प्रयोग छोटे बड़े सभी डॉक्टर यूज करता था, लेकिन अभी के समय परिवेश में ऑडिसेफ, मोनोसेफ, जॉन दवाई का यूज में लाते हैं। ऑक्सी के सामने ये सेफ दवाई बिल्कुल नॉर्मल सा लगता है। अभी साल 2020 चल रहा है। सर्दी, खांसी, बुखार, दस्त, सूल में इस दवाई का प्रयोग किया गया और अच्छा रिजल्ट देखा गया जैसे पहले था। ये दवाई ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन का डोज इस प्रकार है उम्र के अनुसार। 2 साल के बच्चों में भी आप कर सकते हैं इसका प्रयोग। 2 साल के बच्चों में 1 ml, 2 से अधिक को यानी कि 8 साल से ऊपर को 2 ml। एक बार फिर से सुन लें, 2 साल के बच्चों में इसका आप प्रयोग कर सकते हैं। 2 साल से ऊपर के बच्चों को 1 ml देना है, मात्र 1 ml मांस में IM करके, और 8 साल से ऊपर को 2 ml, 15 साल से ऊपर को 3 ml दिया जा सकता है। जेंटामाइसिन और ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन दोनों को मिला के IM यूज किया गया और अच्छा रिजल्ट देखा गया। आप सबों से भी निवेदन है कि ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन भाइल का यूज कीजिए, प्रयोग कीजिए। यदि आप मेडिकल कंपोजिशन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आपसे निवेदन है, प्लीज़ जल्दी से लाल बटन दबाइए और सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि नए नए वीडियो आपको सबसे पहले मिलेगा फ्री में। फिर मिलेंगे दूसरे दिन, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।